दुनिया के 5 ऐसे डॉग्स जिनकी आवाज है बहुत खतरनाक। नंबर 5 जर्मन शेफर्ड। इसकी आवाज सुनकर आप भागने पर मजबूर हो जाएंगे। नंबर 4 रॉटविलर। इसकी आवाज सुनकर ऐसा लगता है कि ये कुत्ता कई दिन से भूखा है। नंबर 3 पिटबुल। इसकी आवाज आपकी धड़कनें तेज कर सकती है। नंबर 2 हल्क पिटबुल। इसकी आवाज आपको एक मॉन्स्टर की याद दिला सकती है। नंबर 1 कॉकेशियन शेफर्ड। इसकी आवाज आपको एक शेर की याद दिला सकती है, क्योंकि इसकी आवाज किसी शेर से कम नहीं।